कभी आपने सोचा है शेर का सबसे बड़ा दुश्मन कौन है? अरे घबराओ मत, मैं बताता हूँ। एक कुत्ते जैसा दिखने वाला जानवर जिसका नाम हायना है। शेर इसे कुत्ते की मौत मार तो देता है लेकिन इसे खाता नहीं, क्योंकि हायना कुछ भी खा लेते हैं, सड़े हुए बदबूदार जानवर का मांस भी। इसलिए शेर इसे खा के अपना स्वाद खराब नहीं करते। एक अकेला हायना शेर का कुछ नहीं कर सकता, लेकिन जब हायना का पूरा गैंग आता है तो मजा ही बदल जाता है। झुंड मिलकर शेर का शिकार छीन लेता है और शेर को मजबूरी में पीछे हटना पड़ता है। लेकिन शेर अपनी ताकत और आकार की वजह से हायना को बहुत बुरा मारता है और हायना शेर के आस पास भी नहीं भटकते। आखिर राजा तो राजा ही रहेगा।